अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ट्रू मैन प्लम्बिंग में खुश आमदीद। ये आज हमने पाइप निप्पल लगाए हैं टैंकी में। ये 1.25 इंच के पाइप निप्पल हैं। ये आप देख सकते हैं, ये हैं तकरीबन 8। ये है 1 इंच वाला, ये हमने रखा है टैंकी की सफाई के लिए। और ये 3 हो गए, 1 2 3 ये हो गए फर्स्ट फ्लोर के, और ये 1 2 और 3 ये हो गए ग्राउंड फ्लोर के, और ये 2 हो गए बेसमेंट के। ये 1.25 इंच के हमने लगाए हैं। और ये 40 mm का जो मेन PPR पाइप है ये हमने लगाया है। ये कनाल का घर है, तो इसको इसलिए हमने ये 1.25 इंच के लगाए हैं ताकि प्रेशर मेंटेन रहे, क्योंकि आपको पता है कनाल के घर में तकरीबन 9 से 11 तक वाशरूम्स होते हैं। तो ये हमने गीज़र की जो लाइन है ये देखें, ये गीज़र है हमारा 32 mm का, बाकी 40 mm के हैं। गीज़र हम लगाते हैं पूरा टैंकी से, मेन गीज़र को एक पाइप जाता है। हम ये नहीं करते कि किचन के साथ मिला दिया या किसी और के साथ मिला दिया। ये गीज़र ये दूसरे का गीज़र है और ये पहले का। तो हम इस तरह नहीं करते कि किसी वाशरूम या किचन के साथ गीज़र को मिला दें। हम गीज़र लेके जाते हैं सेपरेट ऊपर। उसको ये फ़ायदा होता है कि कल को अगर मालिक का मूड बने कि मैंने जी अपना गीज़र सोलर गीज़र लगाना है, तो हम वो इधर से खोल के, तो उसकी सेटिंग इधर ही बन जाती है। एक पाइप अलग इधर से लटकाना नहीं पड़ता। तो ये आप हमें देख के बताएं कमेंट्स में कि ये काम हमने सही किया है। अभी ये फिलिंग इसकी रहती है, ये थोड़ा सा खुश्क हो जाए इसलिए छोड़ा हुआ है इसको। ये ऊपर आ जाएं तो ऊपर हमने 2 लगाए हैं। ये हो गया मोटर का, और ये हो गया हमारा ओवरफ्लो का। तो ये भी हमने 1 इंच के लगाए हैं, क्योंकि मोटर को 1 इंच का काफ़ी होता है। बस बात होती है इनका प्रेशर जो है ये नहीं टूटना चाहिए, इसलिए हमने ये 1.25 इंच के लगाए हैं। ये कनाल का घर है, कनाल के घर में 1.25 इंच के काफ़ी हैं। और ये टैंकी में भी हमने 2 जगह पे सुराख किए हैं, क्योंकि 8-9 टोटे हैं, तो एक ही जगह पर सुराख करेंगे तो दीवार को भी नुकसान हो सकता है। तो इसलिए हमने ये 2 जगहों पे नुकसान अपना किया है सुराख, एक इधर और एक वो। तो ये भी कन्फ्यूजन आपकी दूर हो जाए कि ये इसने जी 2 जगहों पे टोटे क्यों लगा दिए हैं। ये आ गई जी हमारी फाइनल लुक। ये अब हमने पूरा इसको कंप्लीट कर दिया है। तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये लगाए इसने किस तरह है, किसके साथ लगाए हैं। तो ये जी हमने लगाए हैं जी, ज़ीरो की चिप्स होती है, और उसके साथ जितनी चिप्स उतना अपना सीमेंट, और ये एक होता है पैडलो पाउडर। ये हम इसके साथ मिक्स करके फिर लगाते हैं। ये 1 kg का पैकेट होता है, तो ये तकरीबन को 200-300 का या शायद 200-250 का आता होगा। तो ये एक छोटी सी बात होती है, ये हमने चूड़ी के ऊपर लगाई है टेप, क्योंकि जब ये प्लस्तर करेंगे टैंकी तो चूड़ी के ऊपर कचरा चला जाता है, फिर ब्लेड के साथ कुचूं करके साफ़ करना पड़ता है। तो उससे बेहतर ये है कि जी हम टेप लगा दें, प्लस्तर के बाद टेप निकालेंगे और अपना जो इधर टी टाइट करनी है वो करेंगे हम। तो बाकी आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको मज़ीद प्लम्बिंग के बारे में टिप्स चाहिए तो हमें फ़ॉलो कर लें। थैंक यू।